अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों ये पंजाबी बीटल बकरा है, फॉर सेल के लिए है। ये बकरा भाटी गोट फार्म पर है, माशाल्लाह बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। इस बकरे की डिटेल है, 2 दांत, 40+ हाइट, 41 के लगभग हाइट और 65 kg वेट, ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट, अंडू बकरा फॉर सेल। इस भाई को इंटरेस्ट हो मुझे व्हाट्सअप करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 9680979941। और जिस भाई को ऐसे और बकरे चाहिए मिल जाएंगे, बड़े बकरे, छोटे बकरे, मेल फीमेल जो भी चाहिए जितना मिल जाएगा। ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट है। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, क्योंकि सबसे पहले ऐसे खूबसूरत बकरों की वीडियो आप तक पहुँचे। जिस भाई को इस बकरे में इंटरेस्ट हो मुझसे जल्द से जल्द इनबॉक्स में व्हाट्सअप करें। और ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट है, माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही गर्म ब्रीडिंग लाइक बकरा है, बहुत ही ज़बरदस्त बकरा है। ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट है, आप पूरी गौर से वीडियो देखना। बहुत ही ज़बरदस्त सींग की बनावट और कान की लेंथ लंबी है, माशाल्लाह बहुत ही अच्छी क्वालिटी का बकरा है। जिस भाई को इंटरेस्ट हो मुझे व्हाट्सअप कर सकता है, कॉलिंग पर कर सकता है। मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको दिया हुआ है।